तीन नहीं चार। नहीं पोहा पहले ही नॉक था ना। मैं तो पहले से ही नॉक। उसने ही किया होगा ना, और मैंने उनको कि उसके दोनों को साथ नहीं वाले ने जिसने किया किया था। था मैंने मार दिया था उसको। दोनों को मैंने इतना अच्छा डैमेज दिया था कि मतलब सिर्फ उनको छूना था दोनों व्यक्तियों, दोनों को ऐसे। छुआ नहीं, दो मारे हैं, देखना जाके वो अरे वापस यार वीडियो में। तो देखो एच साला एच डैमेज भी दिया है यार, ऐसा नहीं है। अब देखना वीडियो में, डैमेज वैमेज भी दिया है यार। तुमने जिसको डैमेज दिया वो नीचे भाग के हील कर रहा था। हाँ तो उसने फिर हील वील कर लिया होगा यार, एक व्यक्ति ने जो बाद में ऊपर आया था। हाँ मैंने क्योंकि वो उसको मार दिया था वो मिथिक वाली सोफिया को। वो मेरे को एचएस मिथिक से नहीं वाली मार पाया, सोफिया मैंने को। उसको केआरएम से मारा, केआरएम से। इस बार कैसी है लॉबी? पता नहीं, समझ में नहीं आ रही, बंदे ही नहीं दिख रहे। ये एक दो तो दिखे हैं बस। पिछले में बहुत थे यार, मजा आ रही थी। जैसे हम लोग बोल रहे थे प्री मैच लॉबी में कि हम लोग को पेलेंगे, पेल हम लोग रहे थे यार। हाँ यार अच्छा ही पेल रहा था, बहुत अच्छा ही हो रहा था सब कुछ। कौन किल्स थे ना हम लोग के। हाँ, मेरा एक था, बताना जरूरी है। अरे क्यों यार, टिंडर गंदी चीज है यार, उसको थोड़ा तो नर्व करना चाहिए यार, उसको थोड़ा सा। अरे इको चलो यार, चलो इको। एक टीम है ठीक एक है। स्क्वा दो। दो दो। है दो। मैं आगे जा रहा हूँ अपनी वाली जगह पे। बॉट है एक बॉट है, शायद बॉट एक ही है, एक ही है। हाँ तेरे चोद, और कोई गन ही नहीं मिली उसको डब्बे में देने के स्वेल। लिए एसजी के अलावा। एसवेल से तो अच्छी है। लफड़ा। एसएल से नॉक भी हो जाता है, एसजी से तो जाट कुछ नहीं। नहीं यार एमजी सवाल 2 मिनट में ख़त्म हो जाती है, 2 मिनट तो खत्म बहुत हो ज़्यादा। जाती है, लेकिन अगर आपके शॉट पड़ रहे हैं क्लोज रेंज में तो तुरंत ही खत्म कर देती है और एसएल। बिना एक्सटेंडेड बहुत के, कम टीटी के है उसका। बिना एक्सटेंडेड के कुछ नहीं है यार, कुछ नहीं हो हाँ पाएगा। बिना एक्सटेंडेड के तो कुछ भी नहीं है वो। 43 है मेरे पास रूबी वाली, सुना तो बताना। 2 सेकंड। अरे यार चलो क्या आरएम मिल गई, चलो घुस चलो। ये रुको यार, कहाँ घुस रहा हो? बंदा है मेरे पास, बढ़िया। टिंडर है, शॉटगन भी चला रहा है। कि माँ का टिंडर यार। टिंडर से ना। टिंडर वाले को तो पकड़ो, छोड़ो ही नहीं। इनके दो देखना उधर पीछे बैठे होंगे कि दूसरा भी कोई ए आगे पे आए। पास में। खबर दे रहा हूँ मेरी वाइफ, दो आराम से। बेंच कहाँ छुपे हुए हैं। 117 है यहाँ। चाहिए क्या, ले लो लो। हाँ, मेरे पे है लास्ट वाला, ऊपर ऊपर चढ़ रहा है साला इसके। बॉट बॉट है है यार रियल। ये। इसके ऊपर भी लूट होती है यार, ये जो रेडार लगा हुआ है पीछे, छुप भी पूरी सकते हैं स्क्वाड आई यार। थी ना यहाँ पे छुपे हुए। टूना तो मैंने इधर तो कोई नहीं दिखा। मट्ठी लॉबी है यार, बस इसमें उस वाले मैच की तरह ना हो अरे जाए। ये सब मत दे यार, ये सब गलत हो रहा है, खास करके ऐसा कहने के बाद। आया उसका दोस्त आया, आया आया आया, ये देखो मिसाइल मिसाइल दे रहा है। हाँ, बच्चों अब ऊपर हमें AK मर गया। 117 है छत पे इसके।
मेन बिल्डिंग पे। आ रहा हूँ, बहुत तेजी से आ रहा हूँ। ए भाई, नॉक पड़ा हुआ है क्या? कब सिर्फ नहीं किल आ गया भाई। नहीं, क्रैश साइट वाले भी वहीं पे जा रहे हैं। मार्क को हटाओ, दिख ही नहीं रहा कि खुला है कि बंद है। बस स्टेशन का भी खुल गया है। अरे यार है, बना दे यार। अबे गन किसने उठा लिया? Assault rifle here. Level 1. बस स्टेशन में भी बंदे हैं। How to dispose of 40 kgs of chicken? बंदा है ओवर में। डन फॉर। ये सब क्या हो गया? पलट पलट कैसे गया? रिवाइंड मारा, इधर ही आया पास में कुछ। नहीं फोल्ड ये किया उसने, क्या फोल्डर किया इसने। फोल्टर है, रिवाइंड आता तो साउंड आता है उसका। वो देखो भाग रहा है स्मोक करके चोर। पकड़ो जाके। किधर है, दिख नहीं रहा। निकाल फोल्टर ना दिखेगा कहाँ से लेफ्ट यार? साइड गया था, लेफ्ट साइड। गाड़ी लेके उसकी टीम आ ये गई। रहा ये रहा ये रहा, पत्थर पे लेटा है। और एक गाड़ी आ रही पीछे से, उतर गया बंदा। क्या चला रहा है यार ये? ब्लैक एग विडो, 2-3 गोल। स्नाइपर है यार उधर, हिल पे स्नाइपर है, हिल पे स्नाइपर। पड़ी इसको। हमका भी चाहिए स्नाइपर। उधर मैंने किसी को नॉक डाला है ना। मेरे को तो नहीं पता। अरे मेरे वो पास जिसको है वो पीछे knock से वाला। मार रहा था ना, हाँ ये। रानी गाड़ी है, वसल गाड़ी आ और रही ब्लैक विडो। वुमेन ओनली स्क्वाड है क्या ये? अनपढ़ गंवार जाहिल। है। डन फॉर को क्या बोल रहे हो? मतलब व्हीकल इज डन फॉर। अच्छा हाँ। वो तुमने वो वाला मीम देखा है? बिकॉज इट्स सो मच फन जैन गेट इट। क्या बिकॉज इज सो मच फन? जिसमें वो एक्सप्लेन करता है, और वो मूवी डायरेक्टर होता है, वो जर्नलिस्ट उसको बोली होती है ऐसे ही सीन्स आपको क्यों रखने हैं, ये वो ज्ञान चौधरी होती है वो। अच्छा, और क्वेंटिन टेरेंटिनो। हाँ वो उसका वायलेंस और ये सारी चीज़ों का बताती रहती है कि ये ऐसी इतनी वायलेंट पिक्चरें क्यों बनाते हैं, गणित गणित बताते हैं। फायर हो रहा है। स्नाइपर शॉट गन है मेरे पे, कोई फेल लाइन अरे कौन कूद गया कूद क्यों यार? गया यार? अब एक जन के चक्कर में। ये गाड़ी पड़ी है नीचे, वो वाली है। जाओ यार उसको बिठा लो कोई। अरे एक जन बैठ जाए इसी। एक किल है यार, मेरे को छोड़ दो यार बंदों के बीच में प्लीज। अरे किल का मत देखो यार अभी।
जो है पहले वो मैच मुझे का एवरेज एवरेज है किल पता है देखो स्क्वाड उसका। वाले और ये 11 ले या क्या 12 हैं, उसके हाँ ऊपर भाई। जा ही नहीं रहे यार। दोनों तरफ बॉट है, ठीक है। इधर वाले को ले लो, मैं इधर वाले को ले लेता हूँ। मेरे इधर वाला शायद रियल है, चांदर करके कुछ। हाँ नहीं, आ रहा हूँ। ये देखो बैठा हुआ है, ये देखो भाग रहा है साले मैन। अरे और वो कम हो गए साले। अल्काट्राज और इसमें उसमें मतलब वो देखो वो उससे ही बढ़ेगा, किल से ही हमारे बढ़ेगा, पास और उसका कोई बॉट्स एवरेज शायद 7 है और स्क्वाड का एवरेज मेरा 11 या 12 किल है, पता नहीं, उसके ऊपर नहीं जा रहा। 11 या 12 के जाता ही ऊपर नहीं। तुमको सिर्फ कहाँ भाई गाड़ी पहुँचाना है लेके आओ यार, नीचे। छत तो ठीक है तुमको अरे मेरा। स्क्वाड वाला 16-17 रहना चाहिए यार, अरे हट अल्काट्राज में यार, 17-18 यहाँ किल पे। नहीं होते, अच्छा बताओ। अरे नहीं यार, तो वो आइसो में हम लोग बराबर भी तो कर लेते हैं उसको। Enemy eliminated. आइसो में हम हाँ लोग यार आइसो में उसको बराबर भी तो कर। बराबर हो जाए। गड्डी आई। एक और गाड़ी रिवाइवल उतरा है यहाँ पे, ठीक है, यहीं आसपास, लेकिन अपन चलते हैं यहाँ से। भैया भैया आपने मुझसे अरे नहीं यार, मैं भी मरता ही था। दूसरे एक उस पे एक छोड़ा गोली है। है, वो क्रैक है, एक गोली है वो। कहाँ है, कर कहाँ लिया भाई? होगा इतनी देर में। ये रहा। वही है ब्लैक विडो। वो पीछे देखो, वो गाड़ी लेके टैग उठा रहा है, उठाने दो यार इन लोग को। जैकल पे चलते हैं यार, गाड़ी वाड़ी देखे। कब सिर्फ साथ में। मदद तो साले। यार कितना हरामी बच्चा होता है, पहले मदद चोट बोल देता है, बोलता है मेरे मुंह से निकल ही गई माफ कर दो, मेरी गांड फट गई थी। सब गलत हो रहा है यार, मारो इसको। जाता ही जा रहा है वो तो ऊपर। छोड़ दिया साले, नहीं छोड़ा यार, फिर पकड़ लिया। ड्रॉप लूटेड है बंदे अब ये पिछले के पिछले मैच से भी मट्टी लॉबी है यार। ये गाड़ी है यहाँ पर। अल्डेबरान तो वो लो, मैं वो लेके जा रहा हूँ कहीं और, मर जाऊंगा, टैग नहीं उठाना मेरा। बैठो, आओ बैठना। वो कहाँ रह गया यार 2 नंबर? ड्रॉप पे। जैक चला रहा है यार ये, अल्डेबरान जोबड़ान जो भी है क्या। वो देखो, सिर्फ गया। बैठो यार, क्या कर रहे हो? अच्छा बॉट है, बैठो। अरे जोन नहीं कुछ है। और भी है, रियल है शायद। अरे जो बॉट है यार, जोन नहीं। बैठो। अरे तुम जाओ ना, मैं आ रहा हूँ। अरे नहीं यार, तुम बैठो। मेरे पे स्नाइपर है, शॉटगन है। हाँ ठीक है ना, जो भी है, पर चलो तो सही। मारी जाएगी मादर चोद। रुक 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 रुक, ऊपर वाला गया जीतू भाई। सालों ए नहीं, अरे नहीं यार, वो उसने वो लगा दी क्लास,
जल्दी हाथ हाँ, रखो मेरे पे, हिल 18 पे भी एक सेकंड। बंदा है समझ गया अरे शायद। समझ जल्दी गया हाथ समझ गया। रखो यार, 15 सेकंड में फिर दिक्कत हो जाएगी जोन से। यूपी पुलिस जाट ने इसको क्यों मारा? बहुत बढ़िया। यूपी पुलिस जाट ने इसको क्यों मारा? Airdrop is coming. तो लगा था दोनों टीम में। दोनों का नाम ब्लैक विडो था क्या? यहाँ जैक 12 मैंने इसको मारा था, ब्लैक विडो को तो पता नहीं क्या हुआ यार, रिवाइव हो गई थी क्या? रिवाइव हो गई, दोनों अभी भाग भी रहे थे इनकी इधर। टीम का कोई बचा ही हुआ है जो सामने अपना चेहरा नहीं दिखा रहा है, गंदा सा, वो बार बार रिवाइव रिवाइव करने के चक्कर में। नहीं, खत्म हो गई इनकी टीम, डायरेक्ट मरा है लास्ट में। ये देखो बोल रहा हूँ यार, ये अलग टीम का है। ये जिनको मैंने नॉक किया था ये उनका टैग ले रहा है। देखो ये उतरेगा, मैं इसे स्नाइप कर दूंगा। देखो उतर गया। हट यार मट, क्या ही भागा है मैंने। एक पूरी 7 शॉट में से एक शॉट नहीं लगाया। और उसको मार देगा वो। अब लगा। हट। लास्ट फाइटिंग सारे बॉट है। नहीं, शायद। नहीं रियल है, एक या दो रियल है। पता ट्रैप की आवाज जब उसने डाला था तो मेरे को लगा तुम्हारा ट्रैप, तो मैं रुका ही नहीं। पड़ा उसको, एक गाड़ी में पड़ा रे। रुक गया। शायर के पास बंदा है, बॉट है। हट यार, पिछले मैच में रियल है। उसको गोल्डन वो भी मिला था यार, नया वाला वाइल्ड कार्ड, कुछ आर्मर बूस्टर 100 एचपी, उसको लौड़ा लेसन था वो। अरे यार, पिछले मैच की तो बात ही बनी। ब्लू फिल्मों का तो कहना ही क्या है, ब्लू फिल्मों का तो कहना ही। ज्यादा ब्लू फिल्म देखते नहीं, बनाते हैं या अच्छा क्या लोग होते हैं। मुझे लगा कि उस वीडियो में सच में आ गया ऐसा उसने कहा हो। नाइस यार, पर तुमने कुछ क्या यार तुम टीचर हो, पढ़ाओ ना हमको, क्या चुल्लू मची पड़ी है फालतू की बातें करना है। तो सबको अब जब से इंटरनेट आया ना, सबको इंटरनेट पे छाना है। और ब्लू फिल्मों का कहना ही क्या है। उसका वो वीडियो नहीं था, अब तो तब है जब तुम लोग यूपीएससी का एग्जाम क्लियर करो और मार्कशीट अपने बाप के सामने जाके फाड़ दो, रिजल्ट करना है, चुनाव लड़ना है, चुनाव। बाप के सामने अगर फाड़ दे, बाप ना फाड़ दे। एक मिनट है।